हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। आई होप कि आप अच्छे होंगे। फ्रेंड, आज मैं आपको बताने वाली कि आप अपने फ़ोन में फिंगर प्रिंटिंग कैसे ऐड करेंगे। तो फ्रेंड, बहुत ही सिंपल इजी स्टेप बताएंगे। आपको देखना है और फॉलो करना है। वीडियो की पूरी जानकारी लेने के लिए वीडियो लास्ट तक जरूर देखना। अगर फ्रेंड आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेल आइकन को दबाइए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो फ्रेंड, आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा फ़ोन में सेटिंग ओपन कर लेना। ओपन करने के बाद में यहाँ आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा फ़ोन में सिक्योरिटी पे क्लिक करना। स्क्रीन लॉक का ऑप्शन देखने को मिलेगा, फिंगर पैटर्न फेस लॉक। यहाँ पर आपको स्मार्ट लॉक, तो आपको अपने फ़ोन में फिंगर लॉक लगाना है तो आपको फिंगर पे क्लिक कर लेना। यहाँ से आपको पासवर्ड आपने लगा रखा है तो आपको यहाँ पे एंटर कर लेना। यहाँ से आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना। आपको नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपको अपने फ़ोन में फिंगर लगा लेना। तो इस प्रकार आपको फिंगर लगाना है, रिमूव करना। देखिए यहाँ पर फ़ोन में हमारे फ़ोन में काफ़ी अच्छा सा फिंगर ऐड हो रहा है। तो इस प्रकार आपने फिंगर लगाएंगे और रिमूव करेंगे। अगर आपको लगाना है और रिमूव करना है। देखिए फ्रेंड, हमारा फ़ोन में फिंगर हमारा काफ़ी अच्छे से ऐड हो चुका है। यहाँ आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा डन का, तो आपको डन पे क्लिक कर देना है। तो इस प्रकार आपने फ़ोन में फिंगर पैटर्न ऐड करेंगे। आई होप अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो गाइस तो वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।